कफ थोड़ा सा हो तो उसे आदमी बाहर निकाल सकता है, लेकिन अगर यही कफ जाके आपके फेफड़े में बैठ जाए, गले में बैठ जाए, तो ये जानलेवा हो सकता है। तो दोस्तों, इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए हम अपने यूट्यूब चैनल रवि आयुर्वेद में आपका स्वागत करते हैं। और आज आपको ये स्क्रीन पर जो देख रहे हैं कसामृत हर्बल, इसके बारे में बताएंगे कि कैसे आप इसके माध्यम से अपना कफ को ठीक कर सकते हैं, अपने खांसी को ठीक कर सकते हैं। साथियों, यह जो कसामृत है, कसामृत हर्बल, ये बहुत ही उपयोगी दवा है बैद्यनाथ कंपनी का। ये इसी नाम से और भी कंपनियों को आपको मार्केट में मिल जाएगा, और इसका कीमत जो है ये मात्र 87 रुपीज़ है, और बाकी कंपनियों का अलग अलग कीमत है। इसको ऑनलाइन और ऑफलाइन आप दोनों तरीक़ा से खरीद सकते हैं। अब आइए हम बात करते हैं इसके कंटेंट के बारे में कि इसके 5 ml में क्या कितना कितना चीज़ मिलाया गया है। तो साथियों, इसमें जो मिलाया गया है वो इस प्रकार से है। एडुसा है, उसके बाद है आपका बहेरा, भृंगराज, काली मिर्च, मुलैठी, अजवाइन, पीपल, सोमलता, तुलसी। तुलसी पौधा जो है इसमें श्याम वर्ण और राम वर्ण दोनों प्रकार के इसमें मिलाए जाते हैं। और तुलसी के पौधे के बारे में आप वाकिफ़ हैं कि तुलसी जो है वो कफ नाशक है। साथियों, आयुर्वेद में 3 बीमारियों का जिक्र किया जाता है, वो है वात, पित्त और कफ। ये तीनों अनबैलेंस जब भी होते हैं तो कुछ न कुछ प्रॉब्लम शरीर में होती है। और ये कफ का जो प्रॉब्लम है ये नवंबर, दिसंबर और जनवरी, या यूं कहें तो शरद ऋतु में इसका प्रकोप ज़्यादा बढ़ता है। साथियों, इस कंटेंट में बहुत सारी चीज़ मिलाए गए हैं, इन जो चीज़ हमने बताया उसके अलावा। और यह जो इफेक्टिव दवा है, यानी किस चीज़ में इसका उपयोग करना है, तो इसका उपयोग जो है यह पुरानी व कठिन खांसी, हफनी और दामा से भी में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। उसके बाद है खराश से युक्त सूखी खांसी में जमे कफ को गलाकर यह निकाल देता है। उसके बाद अगला पॉइंट है कि श्वास प्रणाली संस्थान के दोष दूर कर रोगी को आराम यह पहुंचाता है। साथियों, इसके अलावा ये जो सिरप है यह 100 ml का सिरप है और यह पानी की तरह होता है। इसके अलावा इस सिरप के साथ आप यदि एक आता है बैद्यनाथ कंपनी का या और भी कंपनी का आता है सीतोफलादी चूर्ण, उसके साथ अगर इसको आप मिलाकर खाते हैं, 1 चम्मच वो और 1 चम्मच ये मिलाकर आप उसको चटनी की तरह बनाकर चाट लेते हैं तो खांसी बहुत जल्दी आराम हो जाती है। वैसे इससे भी ठीक हो जाएगा। ठीक है, इसको आप बच्चों को भी दे सकते हैं, बड़ों को भी दे सकते हैं। बच्चों का जो मात्रा होगा वो कम हो जाएगा, यानी बच्चों को 1 चम्मच या आधा चम्मच दे सकते हैं, बड़ों को 2 चम्मच तक दे सकते हैं। दिन में 2 से 3 बार भोजनोपरांत, खाना खाने के बाद ही इसका सेवन करना है। ठीक है, उसके बाद हम बताते हैं कि ये जो कसामृत जो हर्बल दवा है ये बहुत ही उपयोगी है ब्रोंकाइटिस के लिए, यानी खांसी के लिए, सूखा हो या गीला हो किसी प्रकार की खांसी में। और सबसे बड़ी बात ये है कि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है, साइड इफ़ेक्ट नहीं करता है यह। और आप जैसे ही 1 फाइल खाते हैं या आधा फाइल खाते हैं आपको आराम मिल जाएगा। इसका स्वाद जो है वो बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही अच्छा स्वाद है। साथियों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हाँ साथियों, एक रिक्वेस्ट आपसे ये है कि आप हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, चूँकि आपका एक लाइक ही हमें मोटिवेशन देता है अगले वीडियो बनाने के लिए। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।